इस कायनात की सबसे एलीट चीज ईमान है, जिसके ऊपर हमेशा की कामयाबियों और नाकामियों का फैसला होने वाला है। तो आप क्या समझते हैं कि आपको ये राह चलते फुटपाथ पे गिरी पड़ी मिल जाएगी? इसके लिए कोई एफर्ट पुट नहीं करनी पड़ेगी। और दुनिया में जिस चीज की मनफियत चंद सालों के लिए हो, वो भी इतनी एफर्ट पुट करने के बाद मिलती है, और जिससे हमेशा की कामयाबी आपका मुकद्दर होने वाली है। आप समझते हैं कि वो आपको चुंगेजी लग जाएगी, मुफ्त में मिल जाएगी? नहीं, नॉट एट ऑल। ये किताबें इंजार है, तबशीर और बिशारत उनके लिए जो बात मानते हैं। जो नहीं मानते हैं उनके लिए अजाब का कोड़ा है ये किताब। क्योंकि अल्लाह है ना, ये कायनात उसने इसलिए बनाई है कि आप जानवरों की तरह खाएं पिए, औलाद पैदा करें और मर जाए। इंसान को उसने अपने लिए पैदा किया है, पूरी कायनात इंसान के लिए और इंसान को अपने लिए। वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून।